हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल यशवी गुप्ता व्लॉग्स। कैसे हैं आप सभी? होप करते हैं आप सभी अपने घर में बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। तो भाई यहाँ मैंने अपने इसमें ऐड ऑन करा है एक माइक, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी माइक के बिना। मैं वीडियो शूट करती थी तो मेरे को आवाज़ नहीं आती थी, कुछ आप तक आवाज़ नहीं पहुँचती थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना माइक ऐड ऑन किया जाए। तो मैं लेकर आई हूँ ब्लॉगर एडिशन का माइक, जो कि SR Collar 5 है। इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी इसका रिव्यू ज़रूर दूँ। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं आपके साथ और आपको बताते हैं कि इसके अंदर कैसे है। तो देखिए कुछ इसकी इस तरह से पैकेजिंग है और इसकी इस तरह से बॉक्स है। यहाँ डिस्प्ले होता है चार्जिंग कितना है। अभी ये 95 है, क्योंकि मैं इसको ऑलरेडी चार्ज कर चुकी हूँ। इसके साथ मुझे इसकी वायर मिली है चार्जिंग की, और अडाप्टर तो हम सबके पास होता ही है, तो ये मुझे मिला है। और चलिए हम इसको खोलते हैं। तो देखिए ये मुझे C टाइप मिला है, जबकि मेरा आईफोन है, तो मैंने इसके साथ में ये ऐड ऑन किया ताकि मैं अपने फ़ोन में डायरेक्ट लगा के और पीछे अपना C टाइप लगा के इसको ऐसे कर लूँ, तो मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये हमें मिला है। साथ में हमें इसके 2 माइक मिले हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, और ये हमारे यहाँ से ऑन हो जाते हैं। ये यहाँ से हमारा ऑन हो जाएगा। तो ये दोनों माइक मेरे को मिले हैं। इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। मैं इसको आपको यूज़ करके भी दिखाऊंगी कि इसकी आवाज़ कैसी है कैसी नहीं। तो बाकी मुझे ये मिला है, और ये बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है, और मुझे बिल्कुल सही बजट में और सही रेंज में मिल चुका है। आप बिगनर्स के लिए तो ये बहुत परफेक्ट माइक है। अगर आप बिगनर हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो गाइस चलिए मैं आपको ये माइक की टेस्टिंग कराती हूँ कि ये कैसा है कैसा नहीं है। तो यहाँ मेरे पास 2 माइक है, मैं आपको एक लगा के दिखाऊंगी कि कैसा है। तो यहाँ पे बेनिफिट ये है हमारे पास कि ये डबल रोल करता है। जैसे फर्स्ट है ये मैग्नेटिक, आप देख सकते हैं, ठीक है। और सेकंड है ये क्लिप से भी हम इसको ऑन कर सकते हैं और लगा सकते हैं। तो पहले मैं आपको क्लिप से लगा के दिखाती हूँ। तो यहाँ मैंने लिया अपनी टी शर्ट पे, मैंने यहाँ पे क्लिप से लगाया। तो हम यहाँ से भी लगा सकते हैं, बट इसका ये थोड़ा है कि यहाँ से मतलब हमारे पास टच होगा, अगर कुछ लड़के गिर सकता है ये, ठीक है। तो इससे कोई फायदा नहीं है। तो सेकंड वाला ऑप्शन मुझे ज्यादा बेटर लगेगा। तो हम इसको सेपरेट करेंगे। हमने सेपरेट करा, ये हमें टी शर्ट के अंदर की साइड लेना है और ये बाहर की साइड। ये हो गया, क्योंकि ये मैग्नेटिक है, तो हमने टक कर दिया। तो अब यहाँ से मेरा माइक कहीं नहीं जाएगा, ये सेफ रहेगा। तो मैंने माइक ऑन करा हुआ, आपका वॉइस पहुंचेगी। तो गाइस बताइएगा आपको कौन सा तरीका ज्यादा अच्छा लगा। मेरे लिए तो ये वाला तरीका बेनिफिशियल है। और सेकंड माइक हम अपना काम के लिए यूज कर सकते हैं, जैसे हम वीडियो मेल की बना रहे हैं तो हम उसके लिए यूज कर सकते हैं, और सेकंड माइक हम अपने यहाँ यूज कर सकते हैं। तो दोनों ही बेनिफिशियल है। और मुझे इसका पर्सनली मैं बताऊं तो मुझे बहुत अच्छा लगा। ये माइक वर्थ इट है और बहुत ही अच्छे बजट में मुझे मिल गया। ज्यादा महंगा नहीं है, बिगनर के लिए बहुत ही अच्छा है, आप भी लीजिए। और मैं तो उसका रिव्यू आपको बहुत अच्छा दूंगी, मतलब 10 आउट ऑफ 9 तो मैं दूंगी, 10 तो नहीं। तो गाइस बस आज की वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं। होप आपको वीडियो अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।